नमस्कार दोस्तों, मैं विशाल आपका स्वागत करता हूं इंटरेस्टिंग ज्ञान ए प्लस में। तो आज हम बात करते हैं कफ सायरप के बारे में। इस वीडियो में बताएंगे कि कौन सा कफ सायरप लेना चाहिए, कौन सा कफ में कौन सा सायरप अच्छा रहता है। यहाँ पर बात किया जाए मेडिकल पर तो बहुत तरह तरह का कफ सायरप है। मेडिकल वाला भी वही देगा जो जिसमें उसका मार्जिन होगा, आपसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेगा, आपको एक सायरप उठाकर दे देगा और आप सिर्फ बोलेंगे खांसी हो रहा है। और आप टीवी पर कई तरह के ऐड आते हैं, बेनाड्रिल जैसे कई तरह के। तो यहाँ पर बात किया जाए खांसी की तो खांसी दो तरह की होती है, सूखी और गिल्ली। क्या होता है सूखी में? क्या होता है, बलगम नहीं आता है। गिल्ली में बलगम आता है, आ जाता है, खांसते खांसते बलगम आ जाता है, आपको महसूस हो जाता है मुंह में बलगम आता है। आपको यहाँ पर क्या ध्यान देना है, जो सायरप होते हैं किसी भी कंपनी कोई भी कॉम्बिनेशन में दो चीज़ आपको देखने को मिलेगा। पहला होता है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन, दूसरा होता है एम्ब्रोक्सिल, टर्बोक्टिलिन, गोफेसिन। इसके अलावा ज़्यादा हो सकते हैं पर हम ज़्यादा के बारे में नहीं बताऊंगा, ऊपर से चला जाएगा, सिर के ऊपर से। सो बेसिक सी यही होती है, मोलिकुल होते हैं दोस्तों। एम्ब्रोक्सिल टर्बोक्टिलिन जो होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन। सो यहाँ पर सूखी खांसी हो रहा हो तो यहाँ पर लेना चाहिए। डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन होता है ब्रेन के अंदर में, ये प्रेस करता है तो ये क्या करता है, जो सूखी खांसी आ रहा होता है वो रुक जाती है। खांसी इसलिए आती है दोस्तों, एक प्रकार से आप समझ सकते हैं, लंग्स जो पाइप होता है उसमें इन्फेक्शन या बैक्टीरिया इन्फेक्शन या सूजन, कोई भी इन्फेक्शन हो उसको बाहर निकालने के लिए हमारे एक शरीर का प्रतिक्रिया है जो अच्छी है। तो खांसी इन वजह से होती है। तो ये कौन करता है, हमारा ब्रेन का एक कफ सेंटर। तो ये क्या होता है, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन कफ सेंटर को प्रेस कर देता है तो खांसी नहीं आती है। गिल्ली खांसी में आपको क्या लेना है, यहाँ पर डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन नहीं लेना है। अगर आप लोगे तो बलगम अंदर ही रह जाएगा, क्योंकि खांसी तो रुक जाएगी। यहाँ पर दो तरह की चीज़ें आती है। पहला एक्सपेक्ट्रो, दूसरा म्यूकोलाइट्स। एक्सपेक्ट्रो यहाँ पर बाहर निकालने का काम करती है, साथ नाम से ही पता चल रहा है, मतलब एक्सपेक्ट्रो मतलब बाहर निकालने। म्यूकोलाइट्स क्या करते हैं, मतलब कि कफ होता है वो गाढ़ा होता है, हार्ड होता है, उसको पतला करता है ताकि जल्दी निकलेगा। यहाँ पर आता है स्पेक्ट्रम में आता है ब्रोमोक्सिलिन, म्यूकोलाइट्स होते हैं, जो टर्बोक्टिलिन है, एम्ब्रोक्सिल है होता है। तो आपको गिल्ली खांसी हो रही है तो उसमें आप एम्ब्रोक्सिल टर्बोक्टिलिन देखने को हो रही है, ब्रोमोक्सिल देख लो तो ये सारी गिल्ली खांसी में काम आती है। तो इस तरह से आप अपने खांसी को दूर कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ बताते चलो दोस्तों, कई कफ सायरप में कोडिंग भी आती है, क्योंकि इंसान को नींद आ जाती है, क्योंकि एलर्जी के प्रति रिएक्ट नहीं हो पाता इंसान, इसलिए कुछ दवाई में देखने को मिलेगा। कोशिश करें ऐसी दवाई से दूर रहे, दवाइयों से दूर रहे। सो यहाँ पर यही है कफ सायरप। आज के लिए इतना ही दोस्तों। आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसे वीडियो मैं लाते रहता हूँ।